फाइनली गाइस हम लोग पहुंच गए हैं पांडापुडिंग जलप्रपात। ऐसा लग रहा है गोवा घूमने आ गए दोस्त। जलप्रपात वाटरफॉल, इधर जाएगा आप पेरवा घाट और इधर जाएगा पंडापुडिंग वाटरफॉल। तो हम लोग जाएंगे पंडापुडिंग, अगर उधर से टाइम मिलेगा तो फिर हम लोग जाएंगे पेरवा घाट। तो नज़ारा कुछ ऐसा है, देख सकते हैं आप लोग। बहुत हार्ड वाला भीड़ है भाई, दिखाते हैं आप लोग को भीड़।
सा झरना देख सकते हैं, झरना। चलेंगे थोड़ा देर बाद उधर भी झरना तरफ। भीड़ का ही बोले, भीड़। तेलों तो नहीं है, तेल माइन नहीं है। तुनू घर से नहा के नहीं आया था तो बोल रहा है नहा लेंगे, तो यहाँ पे नहाएगा तुनू। अमित बोल रहा है पर तुनू ठीक है। तो गाइस तुनू नहा लिया और हम लोग नाश्ता भी कर लिए, देख लीजिए, नहा लिया, नाश्ता भी कर लिए। अब हम लोग चलेंगे झरना की ओर, तो चल। हम कभी वाटरफॉल नहीं घूमे हैं, तो तुनू को बहुत दूर वाला वाटरफॉल लाए हैं। तुनू कैसा लग रहा है? तुनू बहुत मजा आ रहा है घूमने में, एंजॉय करिए हमारे साथ। पंडापुडिंग वाटरफॉल, जो कि अभी काफ़ी फेमस हो रहा है रांची में। तो आप भी आइए मेरा वीडियो देख के पंडापुडिंग वाटरफॉल। कैसा है वाटरफॉल? पंडापुडिंग वाटरफॉल। तो आप लोग को कैसा लगा पंडापुडिंग वाटरफॉल जरूर बताइएगा। और अब हम लोग चलते हैं घर, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग पे। टाटा बाय बाय।